کیا آپ نے کبھی اپنے اعمال کا جائزہ لیا؟ دن کے اجالے میں جو گناہ ہوئے یا رات کے اندھیرے میں جو گناہ ہوئے کبھی ان کے بارے میں سوچا؟ آئیے علماء اکرام کے ساتھ اپنے اعمال کا جائزہ لیں ہمارے خاص پروگرام جائزہ میں. مسلمان کا بھی فریضہ ہے وہ کہاں جنہیں اس ملک کی اور مسلمان کو اللہ سبحانہ کی طرح
درست کرنا چاہتا ہے کہ سب سے اہم تعارف کیا ہے، اللہ رب ہے، پالنے والا ہے. یعنی قرآن جب نازل ہوا پہلے ہی انسانوں کے ساتھ بات رکھا گیا، اس میں کس طرح اس پہ رب بھی رب کا استعمال پہلے باتیں شروع کرے گا الحمد للہ رب العالمین رب. سب سے اچھا اس بات میں بہترین تقریب اور رب ہے سارے عالموں، سارے عالموں کا رب ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ. یہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سب سے بڑا سبب. عالم بڑا تو کتنا ہے، پہلے چھوٹا تھا ہمارا دنیا ہے سورج ہے چاند ہے سکل بڑا ستارا ہے، ابھی ایسا نہیں. لوگ بڑے بڑے سیلسکوپ بنایا آسمان کی طرف دیکھتے ہو کتنے بلین بلین گیلیکسی نظر آئے، ایک گیلیکسی میں بلین بلین ستارے ہیں، ایک ستارہ دیکھتے کتنے بڑے ستارے ہیں. ہمارا سورج سے سو ہزار اتنا بڑا ستارہ ہے وہاں، تب ہمارا گیلیکسی یہ ملین ملین گیلیکسی بڑا تو کتنا ہے. سات آسمان ہے، مطلب پہلے آسمان کام سے شروع کا کام پتا ہوتا ہے کس کو معلوم، جی بھی نہیں معلوم. قرآن پڑھتے ہیں سات آسمان ہے یا بڑے آسمان میں رہتے ہیں، تو یہ آسمان شروع کہاں سے ختم ہونا کسی کا بھی تک نہیں ہونا. باقی سات چھ کا اور بات ہے، پہلے تو ہم نے یہ آسمان کیا ہے، اتنے بڑے واقعات کو پیدا کرنے والا تو کیسا ہونا، اتنے بڑے اپنا اللہ کی ایک ایک صفت پر آپ غور کرے گا، ان کے سامنے رکھے گا اور بہت حیران ہے. ابھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب کی دعا سننے والا ہے، یہ اللہ کی صفت ہے. کتنے آدمی ہیں؟ کم از کم 125 کروڑ مسلمان دنیا میں پورے اللہ کی پکار ہے. 125 کروڑ آدمی اللہ کو پکارے گا تو کیسے سنیں گے؟ میں تو سبر نہیں کر سکتا. ایک آدمی پکارے گا تو ہم سمجھ بات پہ پڑے گا، مسلمان 125 کروڑ انسان مسلمان اللہ کو پکارے گا تو وہ بولے اللہ سبحانہ تعالیٰ سنتے وہ کیسا ہے اللہ کی قدرت. ہم اللہ کی ہر ایک صفت پر ہم لوگ غور کرے گا ہمارا دماغ اس کو برداشت نہیں کر سکتا، سمجھ نہیں سکتا. اتنا بڑے ہستی ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ کی ہر ایک صفات پہ ہماری سمجھ سے بھی بہت بڑا وہ اللہ ہی ہے، ہمارا رب ہے، پورے کائنات کا خالق ہے اور ہمارا راضی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسا راضی ہے؟ 500 کروڑ انسان اور بلین بلین تعداد میں جانتا ہے ہمارا زمین ہے، ایک تو جانتا زمین ہے اور پانی کے اندر پانی جتنا گہرا ہے اس کے مطابق اسے نیچے جاتے ہوئے کئی گنا زمین سے کئی گنا زیادہ پانی کے اندر ہے. اتنا ہمارا زمین میں کتنے ہیں اس کو سب جس کے دینے والا اللہ ہے. دیکھو ہم ماں کے پیٹ میں 9 مہینہ 10 دن رہتے ہیں، 9 مہینہ 10 دن میں بھی ماں باپ آپ کو کچھ نہیں کہتا ہے. ہمارے جو طاقت کے مطابق ہم کو جب سب بندوبست کر کے رکھا ہے، اگر ہوا نہیں ہے لیکن اس کا بندوبست ہے اچھا، لیکن اس کو سانس لینے کی انتظام ہے،
देखो ऐसे हर दिन हम जरा बड़ा होते जाते फिर हम जमीन में आते जमीन में आने के बाद क्या है जमीन के कोई खाना हम लोग के लिए असल नहीं होगा दूध के नियम क्या है पहले दिन के दूध दूसरा दिन में नहीं देते जो जितने वो बड़े होते हैं उसके मुताबिक उसको दूध में इजाफा करते जाते हैं सुहा किसी के उसके हाथ में सिर्फ खुला है अभी तक हमको पालने वाले कौन है भूमि में बुलाया जाए हमको जो कुछ चाहिए उसको शरीर के पालने में मिलता है ऐसे सारे कायनात की मखलूकात को पालने वाला रब वो सारे की मालिक सारे के मालिक सारे के बाद ये इंसान के दिमाग के सामने जो रखेगा वो हैरान हो जाएगा तो नगर की तरफ भी वो सारे काम करने वाले एक ही हस्ती शरीक है उसको कोई आठ नहीं किसी काम में कोई शरीक नहीं है जो दस सबका आली के मालिक के राजी के रब है इसलिए उसका इबादत करना इबादत की लायक दूसरा कोई नहीं किसी के पास कोई ऐसी नहीं सिवाय अपने इसलिए उनकी इबादत करना ये है हमारे पैगाम अल्लाह की दावत कराना और अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाना अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है ये है हमारा तौहीद ये उनके सामने समझा है उसके बाद हम आम सुनाने सलम के बारे में समझा रहे आम सुनाने सलम कैसे अल्लाह की इबादत करना है वो सिखाने के लिए आया भेजा पहले तौहीद को दर्शाया तो हमको समझा ये दोनों लोग जल्दी समझ लेते बेटी का मसला हम लोग के लिए क्या है आदत हमारे जैसे आदत की कसरत तसव्वुर उनके अंदर नहीं है उसके अंदर क्या है उलझन आवागमन वो तसव्वुर अंदर नहीं है एक इंसान समझ जाएगा वो आगे निकल जाएगा उसका सांप बिल्ली बिच्छू जिसे ये लोग की ठीक है हमारा तस्वर बिल्कुल समझ नहीं है इसलिए हम उनको समझा मरने के बाद ऐसा नहीं है ऐसा मरने के बाद इंसान को जिंदा किया जाएगा क्या के दिन और उधर जन्नत है जहन्नम जन्नत सारे से इंतजाम हमारे दुनिया में सबसे बड़ा इंतजाम क्या है रॉयल पैलेस सारे इंतजाम कर देगा लेकिन वो रॉयल पैलेस एक पैसे का नहीं आखिर इंतजाम करने बहुत कीमती बहुत कीमती बड़े बड़े दरबार करने के लिए और जमीन आसमान के दरमियान इतने बड़े जन्नत अरे और उसमें गर्मी ही ठंडी भी नहीं अच्छे जैसे आप चाहते हैं वैसे मौसम कोई ठंडी भी कोई परेशानी नहीं जो खाना है वो खा सकते हैं जो पीना है वो पी सकते कोई मुश्किल नहीं ऐसी जगह जन्नत जहन्नम क्या है जहन्नम अंगार है गर्मी
अंगार बजा कर मैंने छोड़ा पानी को बंद करते हैं 100 सेंटीग्रेड में पानी बंद और वो सूर्य से 70 गुना तेज मेहनत की गर्मी कितना हो गया 7000 सेंटीग्रेड हो गया एक सेकंड बर्दाश्त में हमारे इंटरफेट अंदर हमारे हाथ में रखने का बर्दाश्त होता से 70 गुना बल्ब कितना है 7000 सेंटीग्रेड कौन बर्दाश्त करे ये एकदम इंसान की बर्दाश्त होता है सारे इंसान जमीन में तरह तरह की परेशानी में मिले हुए मरने की बात ध्यान में जाना कितना परेशानी है इसलिए हर इंसान इस लोक के इंसान जो है वो ध्यान में जाना पसंद नहीं करेगा जन्नत जाना पसंद करेगा ये दोनों बराबर उनको बता कि आप जन्नत पसंद करेंगे ध्यान पसंद करेंगे पता तो उपकरण बने थे जन्नत जाना और ये दुनिया की जिंदगी चंद दिन महीना साल का वहां है हमेशे के लिए हमेशे के लिए हमेशे के लिए कभी खत्म नहीं होता आखिर की जिंदगी वो हमेशे की जिंदगी में जहन में रहना पड़ा तो किसी से भी दोबारा नहीं होगा हर साथ में जन्नत होगी तब उसी क्या करें जन्नत होगी तो जब आपको जन्नत चाहिए जन्नत चाहिए तो मैं मुझे जन्नत तो बोले ना तुम करना पड़ेगा करना पड़ेगा जन्नत मिलेगा हाँ फौरन करना पड़ेगा कि नहीं करेगा ये उनकी तनकी फ्यूचर की मसला है हमारी मसला नहीं है अपने फ्यूचर कैसा रहना है निगाह करना भारत में जाना है सबसे बुलंद आराम पे जाना है ये सामने आ रहा है तो हर इंसान में जन्नत पसंद है यानी कौड़ी ने इंसान के आखिर तीन उसका सामने पेश कर दिया फिर इसके बाद उसको बोलना है तुम इसको कबूल करो ये है दावत पहले जो करा सब तब्दील है ये दावत है यानी आप इसको कबूल कर लो जैसे कि शादी को का सुने मेरे बेटी की शादी प्लान एंड शादी भाई में प्लान भाई के कितने बजे निकाह एक तब्दील है मैं दावत दी दावत में आप मुझे लिखना है उसमें आप अपने अहंकार के साथ शरीक होना ये है दावत हम क्या भी बड़े मौसम तब्दील में दावत ने उनको बुलाना है जैसे कि आप बना मुझे सारे बताने की बात है उनसे कहते थे असलम तस्लम कबूल करो तुम ध्यान से बच जाए इसकी बात इस तरह हर इंसान तक के बाद हम पहुंचा है एक तो अकेला भी नहीं बनेगा कुछ भी नहीं मानता अल्लाह कुछ भी नहीं मानता ऐसा नहीं सबको एक बार पहुंचाने की कड़ी से हमारा वो कबूल करे नहीं करे हमें उसके क्या भी यदि दस बार तो आज बिना रहेगा और तीसरे बार हमारे लिए नहीं होगा हमारे ड्यूटी इतना है उसको ये सारे बातें समझा कर उसको बुलाना दावत देना ये तक हमारा काम उसको हिदायत देना हमारा काम नहीं हम बोले 100 करोड़ की दावत के एक भी कबूल नहीं करेगा आपको क्या करें आपका काम है लेकिन यहाँ की आवाम है हम सही अंदाज में दावत देने से उसको कबूल करें आसानी से कबूल करें ये इसलिए
हम अपने क्या करना है वो समझना और इसमें सबसे अहम चीज क्या है मालूम, हम दावत देने के लिए जब जाना है हम अपने आप को रेडी करना, अपने आप को मजबूत करना। लेकिन क्या भी पहला ही हम कब वहां पर आकर कितने समय दावत देंगे, हम भी आए इस्लाम का काम है तो हम भी आए इस्लाम है अल्लाह की सबसे महबूब बंदा अल्लाह से सबसे करीब बंदा। हम अल्लाह के करीब बंदा बनेगा हम दावत के काम कर सकते हैं। अल्लाह के करीब बंदा बनाने को बहुत मुश्किल काम नहीं आसान है। तेरे तीन चीज हम अपने द्वार को सिखाया है उस पर अमल करेगा आप अल्लाह के करीब बंदा बन जाए महबूब बंदा बन जाए। क्या हर इंसान मोमिन अल्लाह के महबूब बंदा बनना पसंद करेगा नहीं करेगा? जरूर करेगा। इसलिए हम अपने आप को अल्लाह के महबूब बंदा बनाने की कोशिश करना है। तीन चीज हम सिखाते हैं, तीन चीज। पहली चीज है तहजुद की नमाज। फजर से एक घंटा पौने घंटा पहले उठना, दो रकात तहजुद, एक रकात फजर। सारा दुनिया सवाल है दावत करने वाले उस वक्त उठ के अपने रब से सामने नमाज पढ़ रहे हैं। सारे दुनिया सवाल ये जो है कोई व्यक्ति सिर्फ अल्लाह के महबूब बनने के लिए दिया गया आज कहीं सारे दुनिया सारे वो लोग अल्लाह के सामने सजदा कर रहे हैं ना कुछ होगा नहीं होगा वो अल्लाह के करीब बन जाते हैं अल्लाह के महबूब बंदा बन जाते हैं। ये दावती का करने के लिए पहले अपने फिटनेस के लिए पहले तहजुद की नमाज। उसके बाद कुरान समझ कर पढ़ना, उसी बात कुरान समझ कर पढ़ना यानी कुरान में मक्की सूरा है मदनी सूरा। दावती काम करने वाला जो है वो मक्की सूरा पढ़ता है पूरा मक्की सूरा एक दिन में पढ़ेगा नहीं, 5 साल में पढ़ेगा। तो अगर 3-4 आयतें पढ़ो तर्जुमा पढ़ो उसका गौर करके इसे धीरे धीरे देखो अपने समझ में आना संदर्भ पढ़ना। वो पढ़ने से मक्के में कैसा दावत किया था आप सुनाए चलो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। मक्के में ज्यादा हदीस नहीं है यानी सहाबा के लिए गिने चुने थे उधर हदीस ज्यादा नहीं हदीस ज्यादा नहीं मदीने मदीने की बात है। तो दावत का जो है तफसील से आपको कुरान मिलेगा। कुरान नमाज की बात तफसील में नहीं होता है रोजे की बात तफसील में होता है ज़कात की बात तफसील में नहीं होता है हज की बात तफसील में नहीं मुख्तसर होता है बाकी सब आपने हमको समझाया करके दिखाया है। लेकिन दावत की सारे बात कुरान में तफसील है कुरान में किसी चीज पर तफसील नहीं होता होता है ना तफसील किसी चीज कुरान में नहीं। लेकिन मक्की सूरा आहिस्ते आहिस्ते आप लोग पढ़ते जाएगा सारे माहौल आपके सामने खुल कर आ जाएगा। ये कुरान समझने पड़ना कुरान हमको अपने रब से करीब करेगा। तहज्जुद की नमाज कैसे करेगा और कुरान की पढ़ना और भी हम तो अपने बच्चे करीब करेंगे दो चीज होगी। तीसरा चीज है कि जिक्र अज़्कार करना हमेशा जिक्र कर सकते हैं जिक्र अज़्कार करते रहना उसका तीन फायदा। पहले फायदा क्या है जो जिक्र करने वाले से शैतान दूर हो जाएगा
अभी हमने चेतना को साथ में लेकर चलते हैं। क्या भावना करने चेतना को दूर करने के लिए सबसे बेहतरीन चीज अल्लाह की फिक्र है। अल्लाह की फिक्र करने वाले से चेतना दूर हो जाएगी, ये हमारे लिए अहम जरूरी चीज है। दूसरा क्या है, हमारे दिल के अंदर लाइन की बराबरी निपाक है, हिपोक्रेसी। लोग निपाक वाले समझ में आते हिपोक्रेसी, हमारे दुनिया का है तो पूरा खत्म हो जाएंगे। एक भूमि के लिए दो खतरा, एक शैतान दूसरा निपाक। फिक्र करने से ये दोनों खत्म हो जाते हैं, शैतान भी दूर हो जाते हैं, निपाक भी खत्म हो जाते। बिल्कुल सही इंसान सही भूमि बन जाता। तीसरा चीज हमें सुकून मिलता है, सारे दुनिया टेंशन में फिक्र करने वाले के सिवा आपको टेंशन की जिंदगी गुजरना है तो फिक्र नहीं करना, आप उसको भी प्रेरित करना को फिक्र करना। सुकून के लिए फिक्र के अलावा कोई चीज नहीं। कुरान ने बताया अल्लाह के शैतान ने अल्लाह ने फिक्र किया है तो तुम्हारी नाम जानो, बिल्कुल सुकून करने वाली चीज है अल्लाह की फिक्र। ये फिक्र क्या है, अपने जबान से अल्लाह की फिक्र करना। आप सुनाने से पूछा गया एक जमीन से हमको क्या क्या जमा करना है, आप सुना से बताया कल्ब शाकिर, शुक्र करने वाले कल्ब, ना की शुक्र करना जो हमारे लिए जो कुछ कर दिया उनकी शुक्र करना। शुक्र करने वाले दिन पहले इंसान को होना है, भूमि को होना फिक्र करने वाले जबान हमेशा अल्लाह का फिक्र करते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं। अल्लाह आपको पैदा किया अल्लाह की इबादत के लिए, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए। कुरान ने बताया और मिला के शैतान ने भी वमा खलकतु जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, इंसान और जिन्न को सिर्फ सिर्फ मेरी इबादत के लिए पैदा किया। इसमें बहुत वाक्यांश है, जिक्र जबान से कर ले वो समझ लें कि हमें वाक्य सुनो। उम्र लूंगी जो क्या नाम था विवेरिया का जमा है ना, ये दिन भजन के बाद अपने सारे कदम रखी उनसे मिलने के लिए गया और दिखे में बैठे, फिर कुछ कहने का फिर अपने अपने को दिखे में बैठे। अपने अपने आप सुबह से दिखे में है और हाँ तो ये आपको एक दिखे सिखा था, आप इतने बैठे दिखे कह रहे उसके मिले गए फिर सिखाया सुबह अल्लाह को भेज दीजिए उसकी अपने जबान से जिक्र करते थे सारे आ गया आप सुनाते सारे आप सुनाते मस्जिद की नमाज के बारे में कई
موسیٰ علیہ السلام دعوت دینے کی پانچ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا کارواہ ان کے اوپر شروع کیا. قرآن میں آیا ہے پانچ طرح کی عذاب ان کے اوپر نازل کیا ہے. پھر دعوت پورے مکمل دینے کی بات موسیٰ علیہ السلام کو بولا کہ تم ہجرت کرو. ہجرت کیا ہے؟ اور موسیٰ علیہ السلام آپ پورے بنی اسرائیل کو اللہ سبحانہ تعالیٰ بچایا فرعون کو بلا دیا. یہ کام کون کر سکتے ہیں؟ کون کر سکتا ہے؟ پورے مسلمان نہیں کر سکتا. دنیا کی کوئی طاقت کر سکتا ہے؟ جب موسیٰ علیہ السلام دعوت دینے کی بات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے کارواہ شروع کیا ہے. جب ہم لوگ دعوت دے گا اس قوم کو تب اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے اوپر کارواہ شروع کرے گا. اگر ہم لوگ صحیح تمام حق کو دعوت نہیں کرے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اوپر کارواہی کرے گا. بعض آپ یہ واقعہ شروع سے بانٹتا تھا ہمیں سمجھا ہوگا سنا ہوگا سر تاریخ پڑھنے والے کو سب معلوم ہے. بغداد ہے سائنس میں بڑے ترقی یوگ کا وقت ہے. شام کو سورج غروب ہوتے ہی ایسے قریب میں ایک سورج بغداد کا طلوع ہوتا ہے. صبح اس کا روشنی رہتا ہے. پشاور جی نے وہ زمانے میں وہ ٹاپ میں مانگا لیکن پاکستان آیا بغداد کی 20 لاکھ مسلمانوں کو بھی قتل کر دیا. ایک بھی نہیں چھوڑا اور مسلمان کے جسم پر برف ایسے رکھ کر اسی میں کتاب کی جیسے تاریخ میں آیا تاریخ میں مسلمان کی خون مسلمان کی خون سے دریا کی پانی کی رنگ نال ہو گیا. جب گھوڑا چلتے ہیں تو سلمان کی خون دیواروں میں وہ جا کے پڑتے تھے. یہ اللہ کی دو کاروائی ہے. ہم اللہ کی محبوب اندر بنے کا اس کا ایک کاروائی ہے. ہم اس سے پہلے کی کاروائی میں پہلے کی آبجیکٹ میں ہم لوگ چلتے رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ دوسرا کچھ کرے. یہ دونوں ہمارے سامنے ہم ویسے نہ کر سکتے. پہلے کسی دینا کے ہمارے مشکل ہم اللہ کی محبوب بندہ ہم کرے یہاں کی جتنے بھی خوشی کی پھر اس کے سامنے دعوت پیش کرنا تب ہمارے اپنے مرتبہ دیا ہمارے رب العالمین ہمارے خالق ہمارے مالک ہمارے رازق وہ ہمارے پورے کام سنبھال لیتے ہیں. جس سے موسیٰ علیہ السلام سے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے جب بچایا ہے وہی رب بچانے کے لیے خاطر اس پر ہم کو دیکھتے ہیں میں نے یہ مقصد نہیں چلتا ہوں ہم لوگ آگے بس کیا ہے ابھی قدم آگے رکھتے ہیں اللہ کی محبوب بندہ کر ہم لوگ رہے گا اس سے زمین کے مسلمان باقی رہے گا. کیسی حالت اس لیے ہر مسلمان چاہے عالم ہو چاہے جاہل ہو پڑھے لکھے میں ہو آفس میں کام کرنے والے ہو اور تجارت کرنے والے ہو مزدور کرنے والے ہو عورت ہو جوان ہو بچے ہو سب مل کر اس میدان میں اتر رہے ہیں. اس کا سبب ہر ایک کام میں دیکھی ہوئی کتاب پڑھنا اور ظاہر کرنا اس میں چلتا ہوں. سر ہم دیکھا سارے جنا جب کے کام کیا کیا ہوا کیا ہی نہیں ہوا اور باتیں کبھی کہیں نہیں یہ بات جو اللہ ہمارے سامنے رکھا وہی بات ہے وہی وقت میں ہونا چاہیے. تب ان شاء اللہ میں نے کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے اس کا سوال کرنا ہمارا پورے کام دے گی. اس
इसके लिए कोई मुश्किल नहीं, हमारे नौजवान यहाँ काम कर रहे हैं, हम लोग जानते हैं, कोई मुश्किल नहीं। हम शैतान से दूर हो जाएगा, उसको बिल्कुल क्लियर समझ में आएगा। शैतान हमारे साथ रहेगा, वो सोच करते रहेगा, उसको कुछ समझ में नहीं आएगा। आप कहें अल्लाह के लिए वो मुद्दा बनो, फिर अल्लाह के लिए हम मैदान में उतर माफ करना। पहले की जो सोचते किस्म नहीं करते, काम करना फिर तो इस उम्र तक सब जमीन में बाकी नहीं रहेगा। मसला अलग है, इसलिए आपके लिए फिर तो सिखाना है। मैंने मैंने कैंप अपनाया सेक्टर पत्ते का नाम सीख सकते, एक तो दो दिन का कैंप लगा के उसने सीख सकते, जिसे भी सीखना आसान है, इतनी सी बात है, तो थोड़ा ट्रेनिंग हो जाएगा तो अच्छा रहता है, आसान रहता है। लोग साथ जाके घूम करके काम करते और देखते करते सारे मुसलमान करना। दूसरा कोई भी ऑब्जेक्ट अभी नहीं चलेगा, पुराना ऑब्जेक्ट को सब करेक्शन करना है, सब कुछ चेंज करना है। हम अपने आप को अपने रब के लिए चेंज करो, तब हमारे सारे इंसान हैं उस पता नहीं अल्लाह सुबहान तआला से दुआ है कि कमा तो डालो कि काम कर देते हैं अल्लाह सुबहान तआला की कोटि का काम है। वाह अल्लाह जी ने बताया कि सामने